थाने रेलवे स्टेशन से 200 मीटर की दूरी पर ये पैराडाइज टावर लैंडमार्क है यहाँ पे। और ये सीधा तलावपाली के बरोबर सामने ये कमर्शियल टावर है। यहाँ पे 600 + 300 स्क्वायर फीट का जोड़ी है ये कमर्शियल ऑफिस स्पेस के लिए। मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल है इसी बिल्डिंग में। नया बिल्डिंग है, टाइटल क्लियर है। बाइक पार्किंग, कार पार्किंग, थाना स्टेशन के आसपास बाइक पार्किंग का, कार पार्किंग का बहुत कम ऑप्शंस वाला कमर्शियल प्रॉपर्टी मिलता है। जल्दी से नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करिए। मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल नियर थाने स्टेशन।